अस्सलाम वालेकुम। आज मैं टेक्नो स्पार्क 4 की अनबॉक्सिंग करने लगा हूँ। बल्कि अनबॉक्सिंग तो मैंने कर ली, आपको इसकी एक्सेसरीज वगैरह दिखा देता हूँ। लेफ़्ट साइड पे कुछ स्पेसिफिकेशन इसकी लिखी हुई हैं, डाउन साइड कुछ भी नहीं। टेक्नो स्पार्क 4 है ये। इसका बॉक्स इस तरह से ओपन होता है। इसमें एक कवर दिया है उन्होंने, एक चार्जर दिया है वो 1.2 एम्पेयर का। 1.2 एम्पेयर का। उसके अलावा एक सिम इजेक्टेड टूल था इधर। डाटा केबल हमें देखने को मिलती है, माइक्रो यूएसबी। और इस तरफ से हमें हैंड फ्री देखने को मिल जाता है। उसके अलावा हमारा मोबाइल फ़ोन है, ये 13 मंथ्स की वारंटी है। टेक्नो की बुक्स हैं जिन्हें हमें कोई भी नहीं पढ़ता, वारंटी को बार बार मेंशन किया गया है। और टेलीनॉर की तरफ से आपको 3 महीने के लिए 5 MB फ्री इंटरनेट देखने को मिलता है। काफ़ी खूबसूरत सेट है, फ्रंट से भी और बैक से भी। ब्राइटनेस मैंने तेज़ की हुई है। तीन GB रैम, 32 GB, 8 मेगापिक्सल फ्रंट, 13 बैक। बैक पे 3 कैमराज हैं, 2.0 प्रोसेसर, 4000 mAh 720p का डिस्प्ले है। एंड्रॉयड 5 यानी कि एंड्रॉयड 9 है, जो कि लेटेस्ट वर्जन है। टेक्नो स्पार्क 4 है हमारे पास। डिस्प्ले थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है वैसे, लेकिन बहुत अच्छा है। फेस लॉक भी इसमें अवेलेबल है। फिंगरप्रिंट सेंसर की स्पीड मैं आपको दिखा दूँ, बहुत तेज़ है। एक बार टच करने से ही अनलॉक हो जाता है। ये आप देखें, फेस लॉक पर भी फ़ौरन अनलॉक हो जाता है। ये देखें आप। और कैमरा क्वालिटी इसकी बात करें तो मैं आपको एक पिक्चर दिखा देता हूँ। कैमरा क्वालिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी, फ्रंट और बैक दोनों इसके अच्छे हैं। पहली बार किसी मोबाइल फ़ोन का रिव्यू किया है, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा।